मुझे यकीन है कि आपने स्टोर पर अनानास देखे होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि उन्हें रोज खाना एक गेम चेंजर है? यहाँ बताया गया है क्यों। अनानास विटामिन सी से भरपूर होते हैं, जो सर्दी से लड़ने में मदद करता है और आपकी त्वचा को चमकदार रखता है। वे अच्छी पाचन के लिए फाइबर से भी भरपूर होते हैं। साथ ही अनानास में ब्रोमेलैन होता है, एक एंजाइम जो सूजन को कम करता है। तो अपनी डेली रूटीन में अनानास को शामिल करने से आपको फ्रेश, हेल्दी और दिन का सामना करने के लिए तैयार महसूस करने में मदद मिल सकती है।